हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम बात करेंगे वन प्लस नॉर्ड CE4 लाइट के साउंड के बारे में। अगर आपको इस मॉडल में साउंड से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आती है, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आती या फिर लो वॉल्यूम आता है, तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ठीक है, सो फर्स्ट ऑफ ऑल प्लीज़ सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकॉन। देखिए, दो रीजंस की वजह से आपको प्रॉब्लम आ सकती है। एक हो सकता है सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम, दूसरा हो सकता है हार्डवेयर की प्रॉब्लम। हार्डवेयर की बात पहले करें, इसमें क्या होगा, हो सकता है आपके फ़ोन का स्पीकर ही ख़राब हो चुका होगा, तो उस केस में तो आपको सर्विस सेंटर फ़ोन को दिखाना पड़ सकता है। ठीक है, बट हाईली चांस है कि इस टाइप की प्रॉब्लम आपको न आए, क्योंकि ऐसा बहुत रेयर केस में होता है कि इस टाइप की प्रॉब्लम आए। ठीक है, ज़्यादा चांसेस रहता है सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम का। तो आपको अबाउट डिवाइस पे क्लिक करना है और एक बार आपको अपने मॉडल को इसको अपडेट करना है। अपडेट करके ट्राई करें, हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए। या फिर आपने अपडेट कर लिया फिर भी आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है, तो आपको एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक करना है। स्क्रॉल डाउन करके बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करना होगा। रीसेट फ़ोन पे क्लिक करें और जो सेकेंड ऑप्शन मिलता है रीसेट ऑल सेटिंग्स का, इस पर क्लिक करके आपको अपने इस मॉडल की जो सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करना है। ठीक है, इसमें क्या होगा, जो भी गलत एक्टिविटी की वजह से आपको प्रॉब्लम आ रही थी साउंड में, सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आपकी प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी। ओके, इसमें आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, तो आपको निश्चिंत रहना है। सो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।